असलकम वरम वर्क हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह तन हो कि नमाज बहुत ही अहम बयान मौलाना इब्राहिम देवला साहब की आवाज़ में जजाक अल्लाह माशा हज़रत अबू बकर की नमाज मशहूर थी हज़रत अबू बकर की नमाज मशहूर थी कि बिल्कुल ऐसी नमाज पढ़ते थे अबू बकर रजी अल्लाह जैसे हजूर सल वसम पढ़ते थे अपनी वफात वो बीमारी जिसमें हुजूर ने वफात पाई हुक्म दिया कि मेरी गैर हाजिरी में, में मेरी बीमारी में अबू बकर नमाज पढ़ावे उनको सौंपी नमाज उनको सौंपी उम्मत क्या ये उम्मत की महमत करे साहब समझ गए थे तो ये क्यों ये उन्होंने अपना दीन अपना ईमान अपनी नमाज ऐसी बनाई थी जैसे उजू सल्लासम की अब्दुल्लाम जुबेर अबू बकर के नवासे हैं बड़ी बेटी के बेटे हैं असमा के उनकी नमाज बिल्कुल ऐसी थी जैसे अबू बकर की थी बिल्कुल नाना की नमाज ये मिसालें मिलेगी आपको सीरत में अब्दुल्ला नवासे हैं अबू बकर के जैसे हसन हुसैन रजू सलाम की नमाशे जलील कदर आदमी है बहुत जलील कदर आदमी है वो ताला ने उनको परवरिश की थी अब्दुल्ला की उनकी खाला है बड़े जबरदस्त भी थे आयशा की परवरिश में बड़ा इल्म मिला था उनको तो कहते हैं कि उनकी नमाज उनकी नमाज बिल्कुल ऐसी थी जैसे अबू बकर की और अबू बकर की नमाज बिल्कुल ऐसी थी जैसे उद्दूल तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक सब्सक्राइब और शेयर करें बेल आइकन पर क्लिक करें जजाक अल्लाह दीन बनाने की फिर दीन से मोहब्बत की जब दिन से मोहब्बत हुई तो जैसे दूसर की चीजों से मोहब्बत होती है तो अपनी चीजों को ऊंचे से ऊंचे क्वालिटी के बनाते ऊंचे से उच्चे क्वालिटी के खरीद के लगाएंगे घर में क्यों हमारी जरूरत की है हमारी राहत की है ये ये हमारी कामयाबी का है कामयाबी के लिए है कि फिर दिन कि दीन की शक्ल अच्छी से अच्छी बनाओ तो वाहिनू इन अल्लाह योहिबसिन अच्छी तरह से काम करो अल्लाह ताला अच्छी तरह से काम करने वालों से मोहब्बत करते हैं ये दावत है ये दावत है कि वाहनों इन अल्लाह योहिबसिन अच्छी तरह से काम करो कि अल्लाह ताला अच्छी तरह से काम करने वालों से मोहब्बत करते हैं कितनी बड़ी बात है आसमानों से ये बात हमको कही गई है कि वह असिन इन अल्लाह युबुल इसलिए दीन का काम सर से उतरता नहीं करना है सर से उतरता नहीं करना है क्यों कि जो अमल करेगा वो नतीजा उसके सामने आएगा घटिया गया दीन, को, दीन के अमल को घटिया बनाया तो घटिया नतीजा आएगा और दीन के अमल को बढ़िया बनाया है तो बढ़िया नतीजा आएगा इसलिए कहा कि जुदवला वाला तमलुन फैनल फायदा इले का आयदा अच्छी तरह कर कोई ऐसा नहीं कर रहा है तो किसी पर फायदा तेरी ही तरफ आ रहा है इसलिए मेरे भाइयों इस मेहनत की यही गरज है कि हमारी दीनदारी पक्की से पक्की हो जाए पक्की से पक्की दीनदारी हम अपने दिन में पक्के हो जाए बिल्कुल और पक्के होने का मतलब यह है कि दुनिया का कोई लालच हमारे कदम हटने न दे आदमी लालच की वजह से फंस जाता है दुनिया की लालच हाँ दुनिया की चीजों का शौक ये आदमी को हटाता है तो भाइयों बुज़र्गों जिस तरह हमने इब्राहिम देवला साहब की आवाज़ में ये कारगुज़ारी सुनी तो इस पर हम सब मुसलमानों को अमल बहरा होना चाहिए ये दुनिया फ़ानी है यहाँ पर कोई रहने वाला नहीं तो हम सब मुसलमानों को दीन इस्लाम की तरफ राग़ब होना चाहिए और अपने प्यारे मोहम्मद सल्लाम के अकाम को रुकार लाकर इस पर अमल करना चाहिए जजाकल्ला